एक अच्छा जीवन साथी वो होता है जो दुख में हाथ थामे और खुशी में गले लगाए। मोहब्बत वही है जो शादी के बाद भी दोस्ती जैसी लगे। मियाँ बीवी की लड़ाइयाँ दुनिया की सबसे प्यारी लड़ाइयाँ होती हैं। वो जो हर बात पर नाराज हो जाती है वही सबसे ज्यादा चाहती है। रिश्ता तब खास बनता है जब दोनों एक दूसरे की कमजोरियों को अपनाते हैं। सच्चा शौहर वो है जो बीवी की आंखों में आंसू देखकर खुद टूट जाए। बीवी की मुस्कुराहट शौहर के लिए सबसे बड़ी दौलत होती है। झगड़े हर रिश्ते में होते हैं, लेकिन मियाँ बीवी उन्हें तोड़ते नहीं, सुलझाते हैं। जब बीवी खामोश हो जाए तो शौहर को समझ जाना चाहिए कि गलती उसी की है। मियाँ बीवी का रिश्ता भरोसे की डोर से बंधा होता है। बीवी वो होती है जो शौहर के बगैर अधूरी लगे। शौहर वो होता है जो बीवी के बगैर जीने का सोच भी न सके। शादी का मतलब सिर्फ साथ रहना नहीं, बल्कि एक दूसरे को समझना भी है। जब शौहर बीवी की छोटी छोटी बातों का ख्याल रखे, वही असल मोहब्बत है। बीवी का एहतराम करो, वो तुम्हारी इज्जत बनकर रहती है। मोहब्बत तब बढ़ती है जब बीवी की हर बात पर मुस्कुराकर जवाब दिया जाए। मियाँ बीवी का रिश्ता रब की सबसे प्यारी नामत है। सच्चा रिश्ता वो होता है जिसमें दोनों एक दूसरे की खुशी में खुश रहते हैं। जब बीवी चाय मोहब्बत से बनाकर लाए तो समझो तुम्हें दुनिया की सबसे कीमती चीज मिल गई। शादी वो बंधन है जो दो दिलों को नहीं, बल्कि दो रूहों को जोड़ता है। शौहर अगर मोहब्बत से बात करे तो बीवी की हर थिकन खत्म हो जाती है। बीवी की मुस्कुराहट शौहर के दिन की थिकन मिटा देती है। मोहब्बत जब हलाल रिश्ते में बदलती है तो वो इबादत बन जाती है। शौहर का नर्म लहजा बीवी का दिल जीत लेता है और बीवी की खामोश खदमत शौहर को रब का कुर्ब दे देती है। बीवी को वक्त दो तो वो तुम्हें दिल देगी, मोहब्बत दो तो वो सारी जिंदगी देगी। एक कामयाब शादी वो होती है जहां मियाँ बीवी एक दूसरे की खामियों को नजरअंदाज करके जीने का फन सीख लें। बीवी का हाथ पकड़कर चलना सिर्फ साथ नहीं, एतमाद होता है। बीवी से मोहब्बत करना संत है और संत से मोहब्बत करना नजात है। शौहर की वफादारी और बीवी की दुआएं घर को जन्नत बना देती हैं। बीवी सिर्फ साथ निभाने वाली नहीं होती, वो दुआ है जो हर सजदे में मांगी गई होती है। मोहब्बत वो नहीं जो अल्फाज में हो, मोहब्बत तो वो है जो खामोशियों में भी महसूस हो। निकाह सिर्फ कागज पर दस्तखत नहीं, ये दो दिलों का ऐसा वादा है जो रब के सामने किया जाता है। हर बीवी की सबसे बड़ी ताकत उसका समझदार शौहर होता है। बीवी की मोहब्बत शौहर के लिए सबसे बड़ा इनाम होता है। जब बीवी थक जाए तो शौहर को इसका सहारा बनना चाहिए। रिश्ते में सबसे जरूरी है एक दूसरे के जज्बात की कदर। बीवी वो होती है जो शौहर के साथ हंसे भी, रोए भी और जिए भी। मोहब्बत वो है जो बगैर कहे समझ ली जाए। बीवी का साथ हो तो मुश्किलें भी आसान लगती हैं। शौहर वो होता है जो बीवी की आंखों में खुद को देखता है। रिश्ते में मैं और तुम नहीं, सिर्फ हम होता है। मियाँ बीवी का रिश्ता जिंदगी का सबसे खूबसूरत एहसास है। बीवी की खुशी में ही शौहर की असल कामयाबी छिपी है। शौहर का साथ हो तो हर खौफ छोटा लगता है। जब बीवी मुस्कुराए तो घर में रोशनी हो जाती है। रिश्ता तभी मजबूत होता है जब दोनों एक दूसरे को अपनाते हैं, बदलने की कोशिश नहीं करते। जब बीवी थककर खामोश हो जाए तो शौहर का प्यार ही उसे सुकून देता है। शादी का मतलब सिर्फ नाम नहीं, हर लम्हा साथ निभाना होता है। बीवी के हाथ का खाना माँ की ममता जैसा होता है। जब दोनों बैठकर दिल से बात करें तभी रिश्ता मजबूत होता है। मियाँ बीवी वो हैं जो झगड़ते भी हैं, लेकिन एक दूसरे के बगैर रह नहीं सकते। बीवी का गुस्सा भी एक प्यार भरी शिकायत होती है। शौहर बीवी एक गाड़ी के दो पहिए हैं, एक रुका तो सफर अधूरा। जब बीवी नाराज हो तो मनाने में ही असल मर्दांगी है। रिश्ते को वक्त दो, वो फूल की तरह खुलता है। हर शादी में परफेक्ट लोग नहीं, समझदार लोग होते हैं। अगर मोहब्बत सच्ची हो तो शादी हर दिन नई लगती है। बीवी को समझो, वो हर दिन तुम्हारे लिए खुद को बदलती है। शौहर की मोहब्बत बीवी के चेहरे की सबसे खूबसूरत मुस्कुराहट है। शादी का मतलब है जिंदगी भर एक ही शख्स से बार बार मोहब्बत करना। मियाँ बीवी का रिश्ता जितना पुराना होता है इतना ही मीठा हो जाता है। रिश्ते को निभाना आता हो तो हर दिन सहाना लगता है। बीवी का साथ ऐसा हो कि हर दुख भी प्यारा लगे। शौहर की मोहब्बत बीवी के लिए सबसे बड़ा सहारा होती है। एक सच्चा शौहर वो होता है जो बीवी की हर खुशी में खुद को शामिल कर ले।
जब दोनों एक दूसरे के लिए जीने लगें तब शादी मुकम्मल होती है। मियाँ बीवी की मोहब्बत वो होती है जो वक्त के साथ गहरी होती जाए, मिटते नहीं। अगर किसी मर्द को अपनी कमी महसूस करवाना चाहती हो तो एक काम करो, थोड़ा मशगूल रहा करो।